Hi, I'm Dr. Lovely and I'm homeopathy doctor. Today I love to tell you about the homeopathy medicine which is going to be helpful for you and for your family. So let's start it. आज की मेडिसिन है स्पोंजिया टोस्टा। ये क्लिनिकली रेस्पिरेटरी सिस्टम के लिए बहुत अच्छी मेडिसिन है। इसमें जो खांसी होती है वो क्रूपी होती है। क्रूपी का मतलब होता है जो आपका ये रेस्पिरेटरी ट्रैक होता है, इसमें इन्फेक्शन की वजह से आपके जो ये वोकल कॉर्ड है, लैरिंक्स है और ट्रैकिया है, इसमें सूजन आने लगती है। फिर आपकी इस तरीके की खांसी होती है, भो भो करके खांसी होती है, जिसे हम कुत्ता खांसी बोलते हैं, काली खांसी बोलते हैं। और इसमें आपको गले में दर्द होना स्टार्ट हो जाता है। ऐसा लगता है जैसे गले में कुछ है, भारी सा आपको फील होता है, छिला हुआ फील होता है। आपको बार बार लगातार खांसी आती है, आप खांसते हैं पर कोई बलगम नहीं आता है और आप निकालने की कोशिश करते हैं बलगम, पर बलगम नहीं निकलता है। पूरी टोटली बहुत ड्राई खांसी होती है। उस कंडीशन में स्पोंजिया बहुत अच्छी मेडिसिन है। ओवरऑल जो खांसी है, कोई बलगम नहीं आ रहा है, जोर से खांसी आ रही है, बिल्कुल सूखी है, बलगम निकाल रहे हैं तो भी बलगम नहीं आ रहा है, तो यूज दिस मेडिसिन नेम इज स्पोंजिया। इस तरीके की खांसी में जब भी खांसी आती है तो गड़गड़ाहट की आवाज़ आती है, सीटी जैसी आवाज़ आती है और लगते गले की आवाज़ बदलने लगती है, हार्श हो जाती है आवाज़, रिंगिंग साउंड आती है। तो इस केसेस में भी स्पोंजिया बहुत अच्छा काम करती है। अगर आपकी खांसी मीठा खाने की वजह से ज़्यादा हुई है, अगर आपने ठंडा पानी पिया है या फिर कोल्ड ड्रिंक्स, जो भी चीज़ें हैं आपने ठंडी पीने के बाद आपको ऐसी खांसी बनी है, तब भी ये बहुत अच्छा काम करती है। इस मेडिसिन में स्मोकिंग करने से खांसी ज़्यादा होती है, वो बढ़ावा देती है खांसी को और जो खांसी होती है वो सूखी होती है, कोई बलगम नहीं निकलता। तब आप ये मेडिसिन स्पोंजिया टोस्टा यूज़ कर सकते हैं। लेते हैं जब आपकी खांसी बहुत ज़्यादा हो जाती है, बढ़ती ही चली जाती है। अगर अब जैसे सर्दियाँ आ रही हैं तो सर्दियों में जो खांसी आती है, कोई बलगम नहीं आता है और गले में दर्द, सूखी खांसी होती है। कभी-कभी आपने देखा होगा कि जैसे कोई बात करता है तो बीच-बीच में खाँसी आती है उसे, तब आप गाना गाते हैं तब आपको खाँसी आती है, या पढ़ते टाइम बीच में ऐसे रीडिंग करते टाइम भी खाँसी आती है। जब आप कुछ निगलते हैं, जब भी आपको खाँसी सूखी आती है, कोई बलगम नहीं आता, तब भी बहुत अच्छा काम करती है। में जो भी गरम चीज़ें होती हैं खाने की या पीने की, जो भी चीज़ें होंगी, वो गरम अगर लेता है, पीता है तो उसे बहुत रिलीफ मिलता है। तो ऐसी कंडीशन में आप स्पोंजिया टोस्टा ले सकते हैं। चलिए बात करते हैं ये मेडिसिन आपको लेनी कैसे है। स्पोंजिया टोस्टा 200 किसी भी कंपनी की आप ले सकते हैं। आपको 2 ड्रॉप दिन में 3 बार लेनी है। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू सो मच।